वेलकम वंस अगेन। आज अभी हम एक कुछ अलग सा वीडियो बनाने वाला है। जैसे मेरे हाथ में आप देख रहे होंगे एक बैकरेस्ट है डोमिनार का, जो हमने लिया है hyperrider.in से। मैंने इसको ऑनलाइन ऑर्डर किया था और एक हफ्ते के अंदर ये आया है। टोटल इसकी कॉस्टिंग है, इसका कॉस्ट है 1450 रुपीज़ प्लस 300 रुपये एक्स्ट्रा शिपिंग के लिए। मतलब टोटल 1750 रुपये का ये मिला है मेरे को। क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। थोड़ा सा अगर क्लोज मैं दिखाऊं, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग है और फोमिंग भी काफ़ी अच्छी है। और इसमें एक प्लस पॉइंट क्या है, यहाँ पे आप हेलमेट ऐड कर सकते हो। अगर हेलमेट का वायर का एक्सटेंशन आपके पास हो तो लॉक कर सकते हैं यहाँ पे। ये चीज़ बहुत अच्छी दी हुई है, तो मैं काफ़ी खुश हूँ अपने इस प्रोडक्ट से। तो अभी हम देखते हैं इसको लगाने के बाद। अभी मैंने इसका रैपर भी नहीं निकाला है। अभी हम इसको देखते हैं कैसे लगाएंगे। ठीक है, लगाने के लिए सबसे पहले चीज़ तो आपको एक एलन की चाहिए होगी 6 नंबर की, जो बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आती है। आपके जो टूल किट आते हैं उसमें डोमिनार का, तो ये मैंने ख़रीदी थी मार्केट से, कुछ 30 रुपये की आई है मेरे को। तो ये आप ज़रूर ख़रीद लें अगर आप कर रहे हैं, कोशिश की है। तो चलते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। देख रहे हो, चारों नट हमें खोलने पड़ेंगे और इसको खोलने के बाद, ये चारों को खोलने के बाद हमें फिर इसको इसमें फिट करना पड़ेगा। ऐसा कुछ ऐसा फिट करना पड़ेगा हम लोग को, राइट। ये 4 नट खोलने के बाद ये दोनों अपना रस निकल गया है। अब इसकी जगह पे हम क्या करेंगे, अपना जो ये है उसको लगाएंगे। कैसे, अभी देखते हैं। अगर आपको बैकरेस्ट के साथ ये जो साथ में आता है रेस्ट, वो भी अगर लगाना है रेस्ट वन, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसके ऊपर लगाना है। इसको रखेंगे और इसके ऊपर इसको लगाएंगे। ये थोड़ा फिट नहीं होगा, क्योंकि ये नट जो है वो छोटा है, राइट। दोनों तो नहीं लगा, उसके लिए हमें एक बड़ा सा नट चाहिए, मतलब उससे थोड़ा सा लॉन्ग नट चाहिए। बट अभी फ़िलहाल हम तो सिर्फ बैकरेस्ट लगा रहे हैं,